अस्सलामुअलैकुम। प्री नर्सरी सिलेबस पार्ट 2। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मैच ईच पिक्चर टू द लेटर इट बिगिंस विद। ये कुछ अल्फ़ाबेट्स हैं, एग्जांपल के तौर पर मैंने बोर्ड पर ड्रॉ किए हैं। बच्चों से आपने पूछना है कि इमेज किस चीज़ का है, और फिर उनको आप पूछें कि आपको क्या लग रहा है कि ये वर्ड किस अल्फ़ाबेट से स्टार्ट हो रहा है, साउंड कौन सी आ रही है आपको। आप उनको बोल के दिखाएं, प्रोनाउंस करके दिखाएं। फॉर एग्ज़ाम्पल, पहले तो आप उनको ऑब्जेक्ट्स के नाम बताएं कि ये एक बॉल है, दिस इज़ अ कैंडल, दिस इज़ एन एरो। ठीक है, अब आप उनको कहें कि एरो, एरो किस चीज़ की साउंड आ रही है शुरू में, एरो, एरो, ए, तो ए की साउंड आ रही है। क्योंकि आप इससे पीछे बच्चों को फोनिक्स क्लियर कर चुके होंगे, तो बच्चों को पता होगा कि ए इज़ द फोनिक फॉर अल्फ़ाबेट ए। तो बच्चे क्या करेंगे, अल्फ़ाबेट ए को इस इमेज के साथ मैच कर देंगे। सिमिलरली सेकंड ऑब्जेक्ट देखें, बॉल, बॉल, ब, ब, बॉल किसकी साउंड आ रही है, ये आप बच्चे से पूछें। ब, बच्चा बताता है सही, तो उसको फिर क्या करें, बॉल को बी के साथ मैच कर दें। तीसरा ऑब्जेक्ट देखें, इट्स अ कैंडल, ख, ख, कैंडल, तो इसको सी से मैच करेंगे। सिमिलर एक्टिविटी जो है बुक के पेज नंबर 29 पर गिवन है, ये देखें। नेम ईच पिक्चर, मैच ईच पिक्चर टू द लेटर इट बिगिंस विद। इसमें डिफरेंट तरह के जो हैं वो पिक्चर्स बनी हुई हैं, उनके नाम पहले आप बच्चों को बताएं। ज़्यादा इजी तरीका बच्चों को रिकग्नाइज करवाने का, नाम उनको डिटेल में बताएं और फिर उनसे कहें कि जज करें कि स्टार्टिंग साउंड जो है वो किस चीज़ की है। जब वो जज कर लें तो उस अल्फ़ाबेट से मैच करवा दें। थैंक यू।